आज मैं आपसे एक काढ़े की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। देसी काढ़ा है जिसको कई धना मिश्री उकाली भी बोलते हैं, जैसे मारवाड़ी में बोलते हैं धना मिश्री उकाली, कोई कुछ और बोलते हैं। तो वो रेसिपी आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। क्योंकि जब गला अपना बहुत यूँ गंदे तरीके से नहीं हो जाता, मतलब गला इतना दर्द होता है ना, कई बार बहुत ही दर्द होता है, गला जुकाम हो रखी हो, हल्की खांसी हो, तो उसके लिए तो बेस्ट है, मतलब बोले तो रामबाण है। तो आज वो रेसिपी मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। क्योंकि उसको हन्नी को जुकाम सी हो रखी है, तो उसने बोला मम्मा मेरे को काढ़ा बना दो। तो मैंने कहा चलो आपसे वो रेसिपी भी शेयर कर देती हूँ। क्योंकि कोरोना टाइम मैंने बहुत पिया था ये काढ़ा, और ये गर्मी भी नहीं करता है, मतलब इतना गर्म नहीं होता है ये। क्योंकि बच्चे, आपको पता है, गिलोय वाला और वो काढ़ा तो पीते नहीं है, कड़वा होता है थोड़ा। तो ये वाला बना देती हूँ। बच्चे बहुत शौक से पीते हैं, मेरे मम्मा वो काढ़ा बना दो। क्योंकि इसका टेस्ट जो होता है बिल्कुल चाय की तरह होता है, और ये बहुत अच्छा होता है, मतलब पीते आराम मिल जाता है। तो इसमें यह है कि जब आप पीते हो ना इसको, मतलब ज़्यादा तो इसका असर होता है रात में, नाइट में जब आप पी के सोते हो, पी के सो जाओ और फिर ऊपर से कंबल या जो भी रजाई वगैरह ओढ़ लो थोड़ी देर, उससे क्या पसीना आता है, तो उससे सही रहता है। तो मैंने सोचा आपसे रेसिपी शेयर करती हूँ आज ये। तो मैं आज वही काढ़ा बना रही हूँ, तो उसकी रेसिपी शेयर करूँगी आपसे। तो कैसा लगे प्लीज़ आप ज़रूर बताइए। और ये बहुत अच्छा है, प्लीज़ आप एक बार ज़रूर बना के पिए इसको, बहुत अच्छा है ये। और आपको कैसा लगा वो भी मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए। तो चलते हैं किचन में और काढ़ा बनाती हूँ अभी मैं। तो आपको मैं काढ़े का वो बता देती हूँ, मसाले मतलब स्पाइस क्या क्या डालना होता है। बेसिक मसाले, ज़्यादा कुछ नहीं। जैसे एक जने के लिए बनाने हैं तो मैंने 4 तो यहाँ पे ले ली काली मिर्च, थोड़ा सा साबुत धनिया, अदरक और थोड़ी सी सौंठ पाउडर। और ये मैंने लिया है तुलसी जी के पत्ते, ये मैंने सूखे लिए हैं। मैं सुखा के रखती हूँ तुलसी जी के पत्ते, क्योंकि अभी शाम हो गई तो अपन तोड़ नहीं सकते, बाकी आप फ्रेश भी डाल लो इनमें। तो 1 कप में के हिसाब से उसमें 2 या 3 आप डाल सकते हो। तो ये मैंने सूखे हुए तुलसी के पत्ते लिए इतनी, इसीलिए मैंने अदरक और ये चुटकी भर हल्दी, ये ऐसे फैली हुई तो इसलिए ज़्यादा लग रहा है। और ये है चाय पत्ती, चाय भी डलती है इसमें। और ये आधा कप पानी और आधा कप दूध है, और इसमें चीनी भी डलेगी। तो चलो बनाना शुरू करते हैं अपन। ये जो आधा कप मैंने पानी लिया था ये डाल देती हूँ। पहले पानी चढ़ा देते हैं अपन। गैस मैंने ऑन कर लिया है। ये देखो, पहले पानी चढ़ा देते हैं। पानी थोड़ा बॉईल हो जाएगा फिर सारे मसाले डालेंगे। बॉईल तो तब तक हम इसमें डाल देते हैं ये चाय पत्ती। इसमें चाय भी डलती है, बिल्कुल चाय जैसा टेस्ट आता है इसमें। अदरक वगैरह डाल देते हैं अपन। ये अदरक डाल देती हूँ। और ये तुलसी पत्ते, तुलसी के पत्ते, मतलब तुलसी जी की आदत हो गई। और मैं एक साथ ही डाल देती हूँ ताकि अच्छी तरह बॉईल हो जाए इसमें सारे। काली मिर्च वगैरह और वो सौंठ पाउडर सब एक साथ ही डाल देती हूँ ताकि अच्छी तरह, ये देखो, पानी में बॉईल हो जाए। ये हल्दी वगैरह सब डाल देती हूँ। ये दूध डाल देते हैं, ये देखो। और इसको तब तक पकाना है जब तक अपन ने आधा गिलास दूध आधा गिलास पानी डाला है ना, वो दोनों मिला के आधे नहीं हो जाए, तब तक इसको हमें पकाना है। और चीनी हम डालेंगे लास्ट में। तो देखते हैं कितना टाइम लगता है बनने में। डाल देते हैं इसमें चीनी। अभी बन जाएगा ये थोड़ी में, देखो कलर देखो इसका। अभी तो शायद अंधेरे में दिख नहीं रहा होगा, पीला पीला सा हो जाता है हल्दी डालने से। हल्दी तो आपको पता वैसे इम्यूनिटी पावर के लिए बहुत अच्छी होती है। ये देखो, तो ये काढ़ा मैंने मम्मी से सीखा था। मेरी मम्मी हमेशा अक्सर बना के देते थे, जब भी हम छोटे थे, जुकाम वगैरह होते थे तो मम्मी को बोलते थे मम्मी काढ़ा बना दो, तो मम्मी बना के देते थे। आज भी मम्मी बना के देते हैं, बहुत अच्छा है ये। और यहाँ पे मैं बनाती हूँ बच्चों को और मेरे हस्बैंड सबको बहुत अच्छा लगता है। तो चलो आज बना देते हैं। और बच्चे इतने शौक से पीते हैं ना, मतलब बहुत ही, काढ़ा बना दो माँ, काढ़ा बना दो। तो चलो आज। ये खांसी में बहुत असरदार होता है, खांसी ठीक हो जाती है इससे। जुकाम में तो होता ही है, खांसी में भी होता है ये देखो काढ़ा हो गया तैयार। ये देखो कितना था, कितना रह गया ये। तो इसको वो 1 कप होता है, उसको आधा कप करना है पोता को, जब तक उबालना होता है अपन को कि आधा कप नहीं रह जाए। छान लेते हैं अपन इसको, और इसको गरम गरम ही पीना होता है।
लेकिन बच्चों को क्या थोड़ा इसको गर्म गर्म ही पीना होता है, पर बच्चों को थोड़ा ठंडा ही दे, क्योंकि गर्म बच्चे पी नहीं पाते हैं। तो मैं छान लेती हूँ इसको, फिर उसको ठंडा करके फिर हन्नी को पिलाती हूँ। ये देखो चाय जैसे होता है सब, बिल्कुल चाय जैसे होता है ये ठंडा। ये देखिए, जब आप पियोगे ना आपको लगेगा ही नहीं आप कोई काढ़ा या कुछ ऐसी चीज़ पी रहे हो, ऐसा लगेगा जैसे आप चाय पी रहे हो। बहुत टेस्ट अच्छा होता है इसका। आज की विंटर स्पेशल तो आज की विंटर स्पेशल काढ़ा रेसिपी आपको मेरी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके आप ज़रूर बताइए। और आज के ब्लॉग का मैं एंड करती हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए।